तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग इस फनी साउंड को सुनो। अगर दोस्तों आप YouTube या Facebook पे इस तरीके के रील क्रिएशन करते हैं यानी कि फनी टाइप के रील बनाते हो तो भाई इस तरीके के आपको फनी साउंड लगाना ही लगाना पड़ता होगा, क्योंकि भाई अगर आप अपने फनी वीडियो में इस तरीके के फनी साउंड को यूज नहीं करेंगे तब तक आपका वीडियो प्रोफेशनल लेवल की नहीं बनेगी, यानी कि आपका वीडियो इंटरेस्टिंग नहीं बनेगी। और यहाँ पे आप लोगों का बहुत सारे लोगों का डाउट ये भी रहता है कि भाई हम कहाँ से इस तरीके के फनी साउंड को डाउनलोड करें ताकि हमें कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक देखने को ना मिले। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि इस तरीके के साउंड को आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, क्योंकि भैया जो मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा उस तरीके से अगर आप इस फनी साउंड को डाउनलोड करोगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, यानी बिल्कुल आपको फ्री में आपको इस तरीके के साउंड देखने को मिल जाएगी। और वहाँ पे आपको इस तरीके के कई सारे यहाँ पे फनी साउंड अवेलेबल है। तो वीडियो काफी ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाला, वीडियो को लाइक करना, चैनल पे न हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए आज के इस मजेदार टॉपिक को हम कर लेते हैं स्टार्ट। फ्रेंड्स अब मैं आपको बताऊंगा कि उस तरीके के फनी साउंड को आपको कहाँ से लेनी है, आपको कहाँ से मिलेगी। बिकॉज अगर आप फनी टाइप के रील बनाते हो तो आपको इस तरीके के फनी साउंड तो चाहिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत सारे लोग आपको बोलते हैं यहाँ पे यूट्यूब पे चले जाइए, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, आपको वीडियो ध्यान से देखना है, मैं आपको बिल्कुल फ्री प्रोसेस बताऊंगा। यहाँ पे आपको बोलते हैं, यहाँ पे आपको बहुत सारे लोग ये सजेशन करते हैं कि यहाँ पे जाओ, यहाँ पे फनी यहाँ पे मीम लिखकर यहाँ पे सर्च कर दो। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ फनी मीम, और यहाँ पे आपको जैसे यहाँ पे सर्च करोगे यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे लाफिंग वाला सब यहाँ पे मीम आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन बहुत सारे लोग क्या बोलते हैं कि आपको यहाँ से इस वीडियो को जैसे मान लीजिए मुझे ये वाला चाहिए तो मुझे इसका लिंक यहाँ पे लेना होगा। जैसे लाइक मैं इसका यहाँ से लिंक कॉपी कर लेता हूँ, फिर क्रोम ब्राउजर में या किसी दूसरे वेबसाइट में जाकर इसको क्या करना, लिंक पेस्ट करके डाउनलोड करना के लिए बहुत सारे लोग सजेशन देते हैं। लेकिन मेरा सजेशन ये नहीं कि भैया ऐसा आपको कभी नहीं करना, आपको फ्यूचर में कभी भी दिक्कत आ सकता है, यानी कि कभी भी कॉपीराइट आ सकता है। मैं आपको जेन्युइन तरीका बिल्कुल आसान प्रोसेस बताऊंगा जिससे आप आसान तरीके से इस तरीके के अनलिमिटेड यहाँ पे मीम यानी कि अनलिमिटेड यहाँ पे फनी साउंड को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे आपको भैया यहाँ पे आपको क्रोम ब्राउजर देखने को मिल जाएगा। ये हर किसी के फोन में ऑलरेडी होता है, ये तो आपको पता होगा। बिकॉज आपको इसको क्या करना, ओपन कर लेना। जैसे यहाँ पे ओपन करोगे कुछ ऐसा इंटरफेस पे आ जाओगे। अब यहाँ पे भैया आपको एक चीज यहाँ पे लिखना है, मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ यहाँ पे क्या लिखना है। यहाँ पे जो सर्च का ऑप्शन आ रहा है ना भैया, यहाँ पे क्या लिखना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने में यहाँ पे लिखना माई इंस्टेंस, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। जैसे यहाँ पे लिख देना माई इंस्टेंस, कुछ इस तरीके से आपको लिख देना माई इंस्टेंस। अब यहाँ पे जैसे आप लोग लिखकर यहाँ पे सर्च करोगे ना मेरे भाई, आपके सामने देखने को मिलेगा यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे जो वेबसाइट दिखेगा ना, इसी पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग इस पे क्लिक कर दें, अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे आपको साउंड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ ऐसा वेबसाइट खुलता है और यहाँ पे जितना भी रेड कलर का जो भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है ना बॉक्स, आपको ये साउंड सबके सब साउंड है। मैं यहाँ पे सबसे पहले एक साउंड यहाँ पे सुनाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपको इस पे क्लिक करना होगा। जिस पे क्लिक करके मैं आपको साउंड सुनाता हूँ पहले। तो यहाँ पे देख सकते ये कुछ फा वाला यहाँ पे मीम है, यहाँ पे कुछ इस तरीके से, और इसके साथ साथ यहाँ पे कई सारे मीम आपको देखने को मिल जाएगा। जिससे मैं यहाँ पे ये क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मतलब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हर एक तरीके का यहाँ पे साउंड आपको देखने को मिल जाएगा। जो भी आपको यहाँ पे फनी साउंड है, यहाँ पे जो भी अपने फनी वीडियो में लगाना होता है, ये सारा का सारा यहाँ पे साउंड आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप लोग खुद यहाँ पे चेक कर सकते हैं, यानी कि अनलिमिटेड यहाँ पे जितना भी आपको फनी साउंड होता है ना, जितना भी सबके सब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। और भैया ये बिल्कुल यहाँ पे फ्री है, मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूँ, बिल्कुल ये फ्री है। यहाँ पे आपको कोई कॉपीराइट स्ट्राइक या कोई भी यहाँ पे आपको कभी भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अब बिकॉज आपको इसको डाउनलोड करने का प्रोसेस बता देता हूँ, आपको कैसे डाउनलोड करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा, यहाँ पे आपको शेयर मिलेगा, लिंक करने का कॉपी मिलेगा। आपको यहाँ से कुछ नहीं करना है, आपको क्या करना है, जो भी आपको साउंड अच्छा लगा ना, जैसे मैं यहाँ पे फा वाला को डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। जैसे लाइक इसको मुझे डाउनलोड करना है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे जो फा लिखकर आ रहा है ना, यहाँ पे जो भी इसका टाइटल लिखा है इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे लाइक मैं इस पर क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसी के साइड में यहाँ पे नीचे के साइड में मिलेगा आपको डाउनलोड MP3। अब यहाँ पे आपको क्लिक करना है डाउनलोड MP3। जैसे आप लोग क्लिक करोगे यहाँ पे डाउनलोड के मतलब क्लिक करोगे यहाँ पे डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से डाउनलोड भी हो गया है। अब मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ, ये कुछ इस तरीके से मेरे माई म्यूजिक में आ गया। मैं यहाँ से प्ले करके एक बार फिर से सुनाना चाहता हूँ ये आया है कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे माई म्यूजिक में भी आ गया, यानी कि मेरे यहाँ पे जो भी मतलब पहले इट होता ना उसमें ये सेव हो गया, यानी कि सही तरीके से मैंने डाउनलोड कर लिया था। इसी तरीके से आप भी यहाँ पे आपको बहुत सारा
बहुत सारे यहाँ पे अनलिमिटेड, यहाँ पे आप नीचे जाओगे ना भैया, यहाँ पे अनलिमिटेड जितना भी मतलब फनी साउंड यहाँ पे मीम होता है ना, सब के सब यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं इसको भी डाउनलोड करने का प्रोसेस बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे इसके नीचे जो भी टाइटल लिखा है ना, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करना है यहाँ पे फिर से इसको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड MP3 पे क्लिक करना है। ये यहाँ पे देखो डाउनलोड हो गया, और यहाँ पे ओपन पे मैं क्लिक करूंगा। यहाँ पे जैसे ओपन पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे ये सेव हो गया। मैं यहाँ पे इसको भी सुनाकर दिखाता हूँ, यहाँ पे कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। यानी कि जितना भी आपको साउंड होता है ना, जितना भी साउंड सब कुछ सब यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। डाउनलोड करने का प्रोसेस भी बता दिया। अब आपको यूज करने का तरीका बता देता हूँ, बिकॉज बहुत सारे लोगों को यूज करने का तरीका तो आता होगा, लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं भी आता होगा। तो मैं आपको यहाँ पे किसी भी आपको चले जाना एडिटिंग एप्लीकेशन में, जैसे मैं यहाँ पे VN को ओपन कर लेता हूँ। आप किसी भी मतलब एडिटिंग एप्लीकेशन में जा सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग वेबसाइट यानी कि अलग अलग एप्लीकेशन है। आपको क्या करना, प्लस पे क्लिक करना। प्लस पे क्लिक करने बाद यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे चले जाना। सेव पे क्लिक करने बाद यहाँ पे आपको क्या करना, अपने गैलरी से किसी वीडियो को ले लेना। लाइक में यहाँ से किसी एक वीडियो को यहाँ से एग्जाम्पल के तौर पर मैं इसी को ले लेता हूँ। अब क्या करूँगा, यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने बाद जैसे लाइक मुझे यहाँ पे उस साउंड इफेक्ट को यहाँ पे लगाना है। जैसे एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, ये मेरा फनी वीडियो नहीं है, मैं यहाँ पे एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अब मुझे मान लीजिए यहाँ पे साउंड इफेक्ट लगाना है, उसके लिए यहाँ पे आपको मिलेगा यहाँ पे जो प्लस यहाँ पे साउंड का ऑप्शन मिलेगा ना, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने बाद म्यूजिक पे क्लिक करना। क्लिक करने बाद यहाँ पे आपको मिलेगा यहाँ पे थर्ड नंबर पे माई म्यूजिक, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे लाइक मैं उस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने में यहाँ पे म्यूजिक लाइब्रेरी आपको देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना। क्लिक करने में यहाँ पे आप सबसे पहले ढूंढ लेना कि आपको कौन से म्यूजिक यहाँ पे कौन से लगानी है। तो मैं ऐसे सबसे पहले ढूंढ लेता हूँ, क्योंकि भैया यहाँ पे इतना सारा साउंड है तो मुझे ढूंढने में थोड़ा टाइम तो लगेगा। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे ढूंढ ही लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते गाइस, मेरा यहाँ पे साउंड मिल गया। ये रहा मुझे यहाँ पे फा वाला, जो भी मैंने आपके सामने यहाँ पे डाउनलोड किया था। अब मुझे इसको क्या करना होगा, यूज करना होगा। यूज करने के लिए यहाँ पे यूज पे क्लिक करना होगा। जैसे मेरे भाई ये यूज पे क्लिक करेंगे ना, कुछ इस तरीके से आ जाएगा। राइट पे टिक पे क्लिक करके इसको यूज कर लेना। अब कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पे इस वीडियो को चलाकर दिखाता हूँ। जैसे तो यहाँ पे देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से आप मतलब डाउनलोड भी कर सकते हैं और लगा भी सकते हैं। मैंने सब कुछ यहाँ पे डिटेल्स के साथ बता दिया। और वहाँ से डाउनलोड करने में आपको कोई भी क्लेम या कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक देखने को नहीं मिलती है, बिल्कुल फ्री है। क्रिएटर ये आपको सिगरेट नहीं बताते, वो बोलते हैं जाओ यूट्यूब पे जाओ, वहाँ से डाउनलोड करो लिंक के जरिए। तो आपको ऐसे नहीं करना, आपको क्रोम के जरिए जो मैंने बोला था वेबसाइट, आपको क्या करना, ओपन कर लेना, कुछ इस तरीके से डाउनलोड कर लेना। अनलिमिटेड वहाँ पे पड़ा है और बिल्कुल फ्री है। तो उम्मीद करता हूँ अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे, कुछ सीखने को मिले और इसमें कुछ मतलब आपको जानने को मिले। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो भाई वीडियो को प्यारा सा लाइक दे देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं किसी अगले नेक्स्ट वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। आज के इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, टेक केयर, गुड बाय।